क्या आप जानते हैं हिचकी असल में आपके दिमाग और पेट की गलत फहमी होती है। हिचकी का सारा झगड़ा है पेट और दिमाग का। बेवजह बदनाम हो गया बेचारा नाम प्यार का। जब पेट बोलता है भाई खाना अटक गया तो दिमाग समझता है अरे सांस बंद हो गई, और नतीजा आप गुलाटी खाकर हिचकी लेते रहते हो जैसे वाईफाई कनेक्ट डिस्कनेक्ट हो रही हो। अगली बार हिचकी आए तो समझ लेना कोई याद नहीं कर रहा, अगर कर रहा होता तो सीधा दिल का दौरा पड़ता। बट समझना ये है पेट और दिमाग की लड़ाई चल रही है।